हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका MRD किचन्स में। मैं हूँ रेनू और आज हमने बनाया है ये टी टाइम स्नैक्स क्रिस्पी एंड क्रंची मुरमुरा चिवड़ा। इसे हम साउथ में मंडक्की चिवड़ा भी कहते हैं। इस रेसिपी को हमने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत जल्द बन जाता है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है। दोस्तों, हमारा क्रिस्पी एंड क्रंची मुरमुरा चिवड़ा मंडक्की चिवड़ा बनके तैयार है। आई होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरे रेसिपीज़ पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियोस को ज़रूर लाइक कीजिए। थैंक यू, बाय बाय, स्टे सेफ एंड स्टे हेल्दी।